हाँ जी सर, ये वेंटिलेटर है सर, आप इसके बारे में थोड़ा ऐसा एक्सप्लेन करके बताइए कैसे क्या मामला होता है इसका। इसके बारे में बताना क्या है, ये जो है बहुत से लोगों को क्या है कि स्टाफ होता है बहुत से, उसे यही नहीं पता होता है कि इसमें कौन सा मोड चल रहा है, सेटिंग क्या है, पीप क्या है, प्रेशर क्या है, फ्लो क्या है, टीआई क्या है, टाइम एक्सपिरेटरी क्या है,